होली पूरे भारत में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाने वाला त्योहार। हर भारतवासी होली का पर्व हर्ष और उल्लास के साथ मनाता है। होली के रंग हम सभी को आपस में जोड़ते हैं, रिश्तों में प्रेम और अपनत्व के रंग भरते हैं। एक पुरानी कथा के अनुसार राक्षस राज हिरण्यकश्यप ने जो पूरी धरती पर आधिपत्य कर लिया था, वह घमंड में चूर हो गया। वह किसी को भी विष्णु पूजा ना करने देता और स्वयं को भगवान श्री विष्णु से भी श्रेष्ठ मानने लगा। हिरण्यकश्यप का पुत्र प्रहलाद भगवान श्री विष्णु का अनन्य भक्त था और वह निरंतर उनका नाम जपता रहता। हिरण्यकश्यप के बहुत बार समझाने पर भी प्रहलाद ने अपनी भक्ति ना छोड़ी और वह निरंतर उनका नाम जपता रहा। अंत में हिरण्यकश्यप ने अपने पुत्र को मरवाने का निर्णय लिया। अपनी बहन होलिका को बुलाया, जिसे यह वरदान प्राप्त था कि अग्नि उसे जला नहीं सकती। वह अपने भतीजे प्रहलाद को लेकर अग्नि की शैया पर बैठ गई। ईश्वर की कृपा से प्रहलाद का बाल भी बांका नहीं हुआ और होलिका जल गई। तभी से यह त्योहार पूरे भारतवर्ष में प्रेम भावना से एवं भक्ति भावना से मनाया जाता है। इस होली पर मेरी आपसे गुजारिश है कि इस होली पर नाचे और रंगों का प्रयोग करें ताकि हमारे रिश्तों में मिठास बनी रहे। अंत में मैं यही कहूंगी, दुआ यही हमारी कि पूरी हो आपकी हर आस, मीठे मीठे पकवानों से जीवन में बनी रहे मिठास। दुनिया की सारी खुशियां आ जाए आपकी झोली, हमारी ओर से आपको मुबारक हो प्यारी होली, हमारी ओर से आपको मुबारक हो प्यारी होली। खुशियों की बौछार है होली, खुशियों की बौछार है होली। लाल गुलाबी पीले देखो, लाल गुलाबी पीले देखो, रंग सभी रंगीले देखो। पिचकारी भर भर लाते, एक दूजे पर सभी चलाते। वैसा ही रंगों से भरा जीवन हो।